आखिर इस पेड़ के छेद में ये आँख किसकी है? दरअसल इसके अंदर एक चिड़िया है जिसे कैद कर दिया गया है, वो भी इसके पार्टनर ने। पर क्यों? दरअसल इस चिड़िया का नाम है हॉर्नबिल। जब मादा को अंडे देने होते हैं तो अक्सर वो पेड़ में मौजूद छेद के अंदर चली जाती है। फिर नर द्वारा लाए गए मिट्टी से मादा इस छेद को बिल्कुल छोटा सा कर देती है ताकि उस छेद से नर अपनी पार्टनर को खाना दे सके। इस तरह से ये अपने अंडे और बच्चे की सुरक्षा करते हैं। नर तब तक इसके लिए भोजन लेकर आता है जब तक कि बच्चे बड़े ना हो जाए, और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं फिर क्या, दीवार तोड़कर पूरी फैमिली उड़ जाती है।